सर्दियों के आगाज के साथ ही खांसी, नज़ला और ज़ुकाम की शिकायत तकरीबन हर घर की कहानी बन जाती है। इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे घरेलू टोटके बताएंगे जिनके इस्तेमाल से खांसी, नज़ला और ज़ुकाम से राहत हासिल हो जाएगी। बात करते हैं चंद ऐसे घरेलू टोटके जो आपको फौरी तौर पर आराम देने के साथ साथ कुव्वते मदाफत में भी इजाफा करते हैं। सबसे पहला सवाल ये बनता है कि हमें सर्दी क्यों लगती है। दरअसल जब सर्द मौसम होता है तो हमारी नाक और गले में नमी कम हो जाती है। खुश्क माहौल की वजह से वायरस हमारे जिस्म में आसानी से दाखिल हो जाता है।